सर्दी खांसी सारा दिन आपका जीना हराम कर रही है? क्या आप सारा दिन सर्दी खांसी से परेशान हैं? तो देर किस बात का? चलिए आज इम्यूनिटी बूस्टर बनाते हैं कुछ। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। आज हम घर में जो बहुत आसानी से उपलब्ध सामानों से इम्यूनिटी बूस्टर बनाएंगे। देखिए आज मैंने क्या क्या रखा है अपने इम्यूनिटी बूस्टर बनाने के लिए। ये मैंने हल्दी रखी है, नमक, तेजपत्ता, दालचीनी, काली मिर्च को मैंने पाउडर करके रखा है। ये मैंने इलायची, छोटी इलायची ली है, यहाँ पे छोटी इलायची ली है। ये लौंग रखी है मैंने यहाँ पे कुछ। ये मैंने अदरक रखा है, थोड़ा कद्दूकस कर लिया अदरक को। ये मैंने जीरा रखा है, तुलसी पत्ता और ये अजवाइन। तो चलिए आज बनाते हैं इम्यूनिटी बूस्टर। ये मैंने 4 कप पानी, देखिए पानी में अब हल्का हल्का उबाल आने लगा है। तो चलिए अब हम डालते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं तुलसी पत्ता से। मैंने यहाँ पे 4 तुलसी पत्ता लिया है, ये मैंने यहाँ पे डाल दिया। सेकंड थोड़ा सा हल्दी ले रही हूँ। थर्ड थोड़ा नमक। अगला मैंने तेजपत्ता, 2-3 तेजपत्ता डाल दिया और एक दालचीनी डाल ली, मैंने यहाँ पे डाल दी। ये काली मिर्च जो मैंने पाउडर बना के रखी थी, ये मैं थोड़ा डाल दे रही हूँ यहाँ पे। आप देख सकते हैं मेरे 8 मिनट हो चुके हैं। मैंने इसको करीब 8 मिनट तक उबाला है। अब ये बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसको छन्नी से छान लूंगी।